kaybolduğunda adam dedi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم
إن الله عليم خبير. سورة الحجرات آیت 14. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے لوگو، اے انسانوں، ہم نے تمہیں مرد اور عورت سے پیدا کیا ہے، اور ہم نے تمہیں بڑے بڑے گروہوں اور قبائل میں تقسیم کر دیا ہے تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکو. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، لیکن تمہاری یہ گروہی اور قبائلی تقسیمیں تمہاری عزت کا نشان نہیں ہیں. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، تم میں سب سے معزز اللہ کے نزدیک وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ تقوی اختیار کرنے والا ہے. ان اللہ علیم خبیر، اور اللہ تعالیٰ بہت جانتا ہے اور بہت خبر رکھتا ہے. آج ربہ میں خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ مجلس شورا پاکستان کا آغاز ہو چکا ہے. اس موقع پر جو پیغام میں نے لکھ کے بھجوایا تھا وہ سنا دیا گیا ہوگا، اور باقاعدہ افتتاح بھی ختم ہو چکا ہے، افتتاح کی کارروائی پوری ہو چکی ہے، اور اس وقت تو غالباً وہ مختلف محلوں میں، مساجد میں بیٹھے اس خطبے میں شریک ہوں گے، یعنی کہ تمام کا وہ نمائندگان، کیونکہ مجلس شورا کا وقت ختم ہو چکا ہے وہاں کا، اور مختلف سب کمیٹیاں بن چکی ہیں، اور اب وہ اپنے اپنے مقامات پر جا کر انشاءاللہ کل کی کارروائی کے لیے غور خوض شروع کریں گے. میں نے چونکہ تحریری طور پر اپنا افتتاحی پیغام بھیجوا دیا تھا، اس لیے خیال نہیں تھا کہ مجلس شورا کو براہ راست مخاطب ہوں، لیکن ناظر صاحب اعلیٰ نے بہت زور کے ساتھ یہ تحریک کی ہے کہ مجلس شورا کے ممبران کی خواہش ہے کہ آپ آج خطبے میں ہمیں براہ راست بھی مخاطب ہوں. بس اس غرض سے میں نے ان کو نصیحت کرنے کے لیے اس آیت کا انتخاب کیا ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. امر واقعہ یہ ہے کہ مجلس شورا جماعت کا ایک بہت ہی اہم نظام ہے، اور یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ خلافت کے بعد سب سے اہم نظام شورا کا نظام ہے، اور شورا کے نظام کے ساتھ جماعت کی زندگی وابستہ ہے. بس خلافت میں اور شورا میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ مشترکہ طور پر جماعت احمدیہ کی جان ہے، اور جماعت احمدیہ کی جان اگر مجلس خلافت میں اور شورا میں ہے تو خلافت اور شورا کی جان تقویٰ میں ہے، کیونکہ خلافت بغیر تقویٰ کے بے معنی اور بے حقیقت ہے، اور مجلس شورا بھی بغیر تقویٰ کے محض ایک قالب ہے، ایک جسم ہے جس میں کوئی روح نہیں ہے. ان دو باتوں کو اگر مجلس شورا کے ممبران پیش نظر رکھیں، اور جماعت احمدیہ کے افراد کل دنیا میں ان کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں، تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جماعت احمدیہ پر کبھی موت واقع نہیں ہو سکتی. خلیفہ وقت میں احمدیت کی جان نہیں کہا میں نے، خلافت احمدیہ میں احمدیت کی جان ہے، اور مجلس شورا میں جان ہے، نہ کہ ان ممبران میں جو آج وہاں اکٹھے ہوئے ہیں. ان دو باتوں کو آپ مناسب کے طور پر لیں، اور یہ جو منصب ہیں ان میں اگرچہ بہت تقدس پایا جاتا ہے، لیکن اس تقدس کا براہ راست ایک رشتہ جماعت کے تقویٰ کے ساتھ ہے. خلیفہ وقت کا تقویٰ ذاتی بھی ہوتا ہے، لیکن وہ جماعت جو اسے منتخب کرتی ہے اس کے تقویٰ کا خلیفہ وقت کی ذات سے بہت گہرا تعلق ہے. چنانچہ قرآن کریم نے ہمیں یہ نصیحت فرمائی کہ دعا کیا کرو، وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا، اے ہمارے رب ہمیں متقیوں کا امام بنانا، کیونکہ غیر متقیوں کی امامت اگر متقی بھی ہو تو تب بھی بے جان رہتی ہے.
क्योंकि जिस जिस्म से दिमाग ने या दिल ने काम लेना हो उस जिस्म में भी तो सलाहियत होनी चाहिए, और जिस्म की सलाहियत दिमाग और दिल दोनों पर असरअंदाज हो रही होती है। अगर जमात तख्वा से आ रही हो तो खिलाफत अपनी ज़ात में अकेली लंबा अरसा तख्वा की बारीक राहों पर नहीं चल सकती, क्योंकि गैर मुतकियों से जब रास्ते पड़ते हैं तो लीडरशिप बर्बाद हो जाया करती है। ये हो ही नहीं सकता कि जमात गैर मुतकी हो और खिलाफत के तख्वा की लंबे अरसे तक हिफाजत की जा सकती हो। एक अरसे तक तो हो सकती है इनफरादी तौर पर, लेकिन तख्वा की हिफाजत खिलाफत के निज़ाम में नहीं हो सकती, क्योंकि खिलाफत एक शख्स का नाम नहीं है बल्कि खिलाफत एक निज़ाम है। बस जब मैं कहता हूँ खिलाफत में तख्वा की हिफाजत नहीं हो सकती तो मुराद ये है कि खलीफा खा मुत्तकी ही रहे मगर वो निज़ाम जो जमात के तख्वा का आयनादार है वो निज़ाम खिलाफत है, वो गंदा हो जाएगा और उसके नतीजे में जमात की सेहत पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। यही हाल मजलिस शूरा का है। बस इस मज़मून को मज़ीद खोल कर आपके सामने रखने के लिए मैंने इस आयत करीमा का सहारा लिया है, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम। मनासिब का एक ताल्लुक इज्जत से भी हुआ करता है, लेकिन कुरान करीम ने जो इज्जत का नज़रिया पेश फरमाया है उसको मनासिब में नहीं रखा इज्जत को, बल्कि तकवा में रख दिया है। यानी मनसब तब तक इज्जत के लायक है जब तक वो तकवा के नूर से भरा हुआ हो, मनसब जब तकवा से खाली हो जाए तो इज्जत से खाली हो जाता है। फरमाया तुम्हारी इज्जत के मयार जो कुछ भी हो, लेकिन खुदा के नज़दीक सबसे मौजूद वो है जो सबसे ज़्यादा मुत्तकी है। और इस मज़मून में एक यह बात भी बयान फरमा दी कि वो लोग जो मनासिब पर फायज नहीं होते वो भी किसी घाटे में नहीं है। मनासिब के नतीजे में इंसान को खिदमत का ज़्यादा मौका मिलता है, लेकिन खुदा के यहाँ इज्जत का मकाम पाने के लिए मनसब ज़रूरी नहीं, तकवा ज़रूरी है। बस अगर मनसब तकवा से खाली होगा तो अल्लाह के यहाँ वो मनसब इज्जत से खाली हो जाएगा। अगर मनसब तकवा से भरा हुआ होगा तो वो मनसब भी इज्जत के लायक, और वो तमाम अफराद जमात जो अपनी अपनी जगह बग़ैर मनासिब के साहिब तकवा हैं वो भी खुदा के हजूर इज्जत का मकाम पाएंगे। ये नुक्ता इसलिए बहुत ज़रूरत है, बहुत गौर से सुनना और समझना चाहिए कि इसको ना समझने के नतीजे में हमारे इंतखाबी निज़ाम में फतूर वाक़िया हो जाता है। जब मजलिस शूरा के मेंबरों का इंतखाब होता है, जब ओहदेदारों का इंतखाब होता है, उस वक्त अगर इस मरकज़ी दायमी ज़िंदगी के नुक्ते पर नज़र ना हो तो उसके बद असरात इंतखाब को ज़रूर वारिद होते हैं और ज़रूर इंतखाबात की कैफियत गंदी हो जाती है। और ज़रूरी नहीं कि उसके नतीजे में जो शख्स चुना जाए वो भी गैर मुत्तकी हो, ये लाजिम मलज़ूम नहीं है। बाज़ दफ़ा इत्तेफ़ाक़ से एक मुत्तकी शख्स नुमायाँ तौर पर जमात में उभर रहा होता है और वो साहिब मनसब दीगर लिहाज से भी होता है, वो इंतखाब के नतीजे में आगे आ जाता है। लेकिन ये रुझान अपनी ज़ात में बहुत ही ख़तरनाक है कि इंतखाब के वक्त दीगर दुनियावी मनासिब को बर नज़र हो और तकवा से बेनियाज होकर कोई जमात इंतखाब करे। इस सिलसिले में सबसे अहम बात जो मैं आपको समझा सकता हूँ वो ये है कि अल्लाह की पसंद के मुताबिक अगर आपकी पसंद रही तो आपकी पसंद अच्छी है और उस पसंद के नतायज हमेशा अच्छे निकलेंगे। अल्लाह की पसंद से आपकी पसंद मुख्तलिफ हो गई और बीच में फासले पड़ गए तो आपकी पसंद की कोई भी हैसियत बाकी नहीं रहेगी। बस अल्लाह ताला ने तकवा का मज़मून इस तरह समझाया कि इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम। अल्लाह की पसंद तो तकवा है, अल्लाह को तो वही मौजज़ दिखाई देता है
جو صاحب تقویٰ ہو. اگر تمہارے یہاں عزتوں کے معیار بدل گئے ہیں تو وہ معیار بگڑ چکے ہیں, ان کی کوئی حقیقت نہیں. بس اگر جماعت کو انتخاب کے وقت صاحب تقویٰ ہی معزز دکھائی دیتا ہو تو یہ وہ جماعت ہے جو کبھی مر نہیں سکتی. اگر انتخاب کے وقت صاحب تقویٰ معزز دکھائی نہ دیتا ہو بلکہ اپنا رشتہ دار معزز دکھائی دیتا ہو, اپنے گروہ کا لیڈر معزز دکھائی دیتا ہو, کسی قوم سے تعلق رکھنے والا معزز دکھائی دیتا ہو, کوئی بڑا زمیندار صاحب اثر معزز دکھائی دیتا ہو, کوئی صاحب دولت امیر انسان معزز دکھائی دیتا ہو, تو ایسے انتخاب خدا کی نگاہ کے انتخاب نہیں ہیں. اسی لیے خلافت سے پہلے لازم ہے کہ نبوت ہو. نبوت کے بغیر خلافت کا وجود ممکن ہی نہیں, نہ خلافت دنیا میں قائم کی جا سکتی ہے, کیونکہ نبوت ہی ایک منصب ہے جو براہ راست خدا تعالیٰ کی طرف سے مقرر, براہ راست خدا تعالیٰ کی طرف سے قیام میں لایا جاتا ہے, اور اس پر ایک ایسا شخص فائز فرمایا جاتا ہے جو خدا کی نظر میں سب سے معزز ہو, اور وہ صاحب تقویٰ ہے. بس جب تک بگڑے ہوئے نظام پر خدا کا نمائندہ پہلے مقرر نہ کیا جائے, انتخابی اداروں میں یا انتخابی نظام میں تقویٰ داخل ہی نہیں ہو سکتا. یہ ایک ایسی حقیقت ہے جسے دنیا میں کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. سارا عالم اسلام بالکل زور لگا لے اور خلیفہ بنا کے دکھا دے, وہ نہیں بنا سکتا, کیونکہ خلافت کا تعلق خدا کی پسند سے ہے, اور خدا کی پسند خود انگلی رکھتی ہے اس شخص پر جسے وہ صاحب تقویٰ سمجھتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ متقیوں کا ایک گروہ اپنے گرد پیدا کرتا ہے. وہ دہی کے قطرے کی طرح دودھ میں جاگ بن جاتا ہے, اور جو کچھ اس کے ارد گرد اکٹھا ہو, جو بھی لوگ اس کے ارد گرد اکٹھے ہوتے ہیں, وہ نبی کے تقویٰ سے تقویٰ پا کر متقی ہونے شروع ہو جاتے ہیں. پھر ان کا انتخاب خدا کا انتخاب کہلاتا ہے. اگر وہ متقی نہ ہوں تو ان کا انتخاب خدا کا انتخاب کہلا ہی نہیں سکتا. پس جماعت احمدیہ جب کہتی ہے کہ خلیفہ خدا بناتا ہے تو ان معنوں میں خدا بناتا ہے. پس خلافت کے ساتھ جماعت کے تقویٰ کا بہت گہرا تعلق ہے. اگر جماعت متقی ہوگی تو اس کا انتخاب خدا کا انتخاب ہوگا, اس کی نظر ہمیشہ تقویٰ پر پڑے گی, اور اس کی عزتوں کا معیار تقویٰ رہے گا. یہ بات خلافت سے اتر کر درجہ بدرجہ جماعت کے ہر عہدے پر چسپاں ہوتی ہے جس کا انتخاب کیا جاتا ہے. اب مجلس شورا کی طرف میں واپس آتا ہوں. مجلس شورا کے نمائندوں کا انتخاب اگر تقویٰ کی بنا پر ہوا اور تقویٰ کی بنا پر ہوتا ہے تو وہ لوگ جو مجلس شورا میں جماعت احمدیہ کی نمائندگی کرتے ہیں ان کی نظر کسی گروہی مفاد پر نہیں ہوگی, کسی ذاتی تعلق یا ذاتی انعت پر نہیں ہوگی. ان کے فیصلے خالصتاً للہ ہوں گے, ان کی نظر ہمیشہ اللہ کی رضا پر رہے گی. وہ سوچیں گے کہ ہمارا خدا ہم سے ناراض نہ ہو جائے, اسی کا نام تقویٰ ہے. وہ شخص جو اپنے محبوب کی محبت کھو دینے کے خوف میں زندگی بسر کرتا ہو وہی متقی ہے. بس جو ہر لحظہ یہ سوچتا ہو کہ اس بات سے تو میرا خدا ناراض نہیں ہو جائے گا, کہ اس بات سے تو میرا خدا ناراض نہیں ہو جائے گا, یہ محبت کھو دینے کا خوف ہے جو حقیقت میں تقویٰ کی جان ہے. بس اس پہلو سے جب وہ ایک مشوروں کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں, ان میں تان و تشنیع, ایک دوسرے پر چلاکیوں میں, ہوشیاریوں میں سبقت لے جانے کا تصور, ایک دوسرے سے بہتر تقریر کرنے کا تصور, ایک دوسرے کے دلائل کو رد کرتے ہوئے ذاتی فخر کا خیال کہ یوں مارا ہم نے, ایسی دلیل دی کہ کمال کر دیا, اور ووٹ زیادہ حاصل کرنے کا تصور, یہ ساری باتیں بینش ہو جاتی ہیں اس مجلس سے جو تقویٰ پر مبنی ہو.
उनको देश निकाला मिल जाता है। ऐसे लोग इकट्ठे होते हैं जो जीते तब उन पर कोई फर्क नहीं पड़ता, हारे तब उन पर कोई फर्क नहीं पड़ता। अकेला रह जाए एक शख्स और अपनी बात पर कायम हो, इस वजह से अपनी बात पर कायम होगा कि उसके नजदीक खुदा को ये बात पसंद है। उसको जर्रा भी फर्क नहीं पड़ता कि बाकी लोगों ने उसकी तायीद की है या नहीं की, वो पूरी तरह इत्मीनान से बैठेगा, किसी नफ्सियाती मरज का शिकार नहीं होगा। बस तक्वा इंसान की जहनी, नफ्सियाती और कल्बी हिफाजत के लिए इंतहाई ज़रूरी है, इसके बगैर कोई सेहत भी बाकी नहीं रहती। बस मजलिस शूरा को मुंतखब करते वक्त जिन लोगों ने मुंतखब किया उनके तक्वा की झलक मजलिस शूरा पर में ज़ाहिर होगी, और अगर गलती से कुछ गैर मुत्तकी लोग आ गए हैं तो बाज़ दफ़ा ज़रूरी नहीं हुआ करता कि मुंतखब करने वालों ने ही गलती की हो, बाज़ दफ़ा ला इल्मी के पर्दे बीच में हायल हो जाते हैं। एक शख्स अपने साथियों को मुत्तकी दिखाई देता है मगर खुदा के नज़दीक मुत्तकी नहीं होता। बस ये कोई ऐसी बात नहीं है जिसके मुतलिक 100% यकीन के साथ हम कह सकते हों कि अगर मुत्तकियों ने इंतखाब किया है तो वो लाजमन मुत्तकी होगा। ये एक एहतमाल रहता है, लेकिन जितनी बड़ी तादाद मुत्तकियों की हो उतना ये एहतमाल कम होता चला जाता है, मगर एक दूर का इम्कान एहतमाल ज़रूर मौजूद है। ऐसी सूरत में ज़रूरी है कि साथ दुआ की जाए। तक्वा महज अकेला काम नहीं कर सकता जब तक उसके साथ दुआ शामिल हाल ना हो। बस मजलिस शूरा के इंतखाब के वक्त भी मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ इस मौके पर बल्कि दीगर इंतखाबात के मौके पर भी अगर पहले दुआ का रिवाज कायम किया जाए, और जहाँ तक मुझे याद है ये रिवाज मौजूद है, लेकिन हो सकता है बहुत सी जगहों से बहुत सी जमातों को इससे वाकफियत ना हो, हमेशा इंतखाब से पहले ज़रूर दुआ करनी चाहिए और तक्वा के साथ दुआ करनी चाहिए। ये कहते हुए अल्लाह अपने रब के हजूर झुकते हुए उससे ये इल्तिजा करते हुए कि हम चाहते हैं कि हमारी पसंद तेरी पसंद हो, हम चाहते हैं कि तेरी पसंद हमारी पसंद हो जाए, हमारी पसंदों के फासले मिट जाएं, लेकिन हम लाइल्म हैं, जैसा कि तूने खुद फरमाया वो आलम व बेमन इत्तका या लेमन इत्तका, वो आलम बेमन इत्तका, अल्लाह बेहतर जानते हैं, तुम्हें क्या पता कौन मुत्तकी है, अल्लाह बेहतर जानता है कि कौन मुत्तकी है। तो आज जाना अर्ज की जाए कि ऐ खुदा हम इकट्ठे तो हुए हैं तेरी रजा के मुताबिक इंतखाब करने के लिए, मगर पूरी तरह यकीन से कह नहीं सकते कि तेरी रजा क्या है, क्योंकि जिसे हम मुत्तकी समझते हैं हो सकता है मुत्तकी ना हो। बस हम आजिज़ाना तेरे हजूर झुकते हैं, तुझसे मदद मांगते हैं और अर्ज करते हैं कि हमारे इंतखाब को सच्चा इंतखाब बना दे, अपना इंतखाब बना दे। ये वो इंतखाब है जो खुदा का इंतखाब होता है, और ये इंतखाब जितना नीचे निचली सतहों पर उतरता हुआ ग्रास रूट लेवल पे पहुंचता है उतना ही ज्यादा उम्दा खिलाफत का इंतखाब होगा, क्योंकि एक दफा तो तकवा का तनाजुर ऊपर से नीचे की तरफ है, उसकी हरकत नबूवत से तकवा उतरता है और नीचे तक तकवा का रस घुलता चला जाता है, तकवा का पानी जड़ों तक पहुंचकर उनमें सरायत कर जाता है, फिर उनसे जो नश्व नुमा उठती है वो मबनी पर तकवा हुआ करती है, और उस जमात के जो नुमाइंदगान फिर आखिर पर आकर आइंदा कभी खिलाफत का इंतखाब करते हैं उनका इंतखाब बिला शुबा अल्लाह का इंतखाब होता है। ये माने हैं, वरना महज दावों में तो कोई हकीकत नहीं। हम दुनिया को कहते रहें कि खिलाफत का इंतखाब खुदा का इंतखाब है, उनकी समझ में ये बात आ नहीं सकती जब तक इस तरीक़ पर उनको उन पर साबित ना किया जाए, और ये एक ऐसी वाज़े खुली हुई हकीकत है जो काबिल फहम है। अगर नबूवत से तकवा
نبوت کے ساتھیوں میں سرایت کر گیا ہے اور انہوں نے انتخاب کیا ہے, اور اگر اس تقویٰ کی حفاظت کی گئی ہے اور نسل بعد نسل یہ تقویٰ قائم رکھا گیا ہے, تو لازماً ہر انتخاب خدا کا انتخاب ہوگا. صرف خلافت ہی کا نہیں, امیر امارت کا انتخاب بھی خدا کا انتخاب ہوگا, صدارت کا انتخاب بھی خدا کا انتخاب ہوگا, زعامت کا انتخاب بھی خدا کا انتخاب ہوگا. اس ساری مجموعی صورتحال کا نام خلافت ہے, اور اس کی زندگی تقویٰ میں ہے. بس مجلس شورا کو اگر آپ نے زندہ رکھنا ہے اور قائم اور دائم رکھنا ہے تو اس کے تقویٰ کی حفاظت کریں, اور اس کے تقویٰ کی حفاظت کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس جڑوں کی سطح پر نظر رکھیں جہاں سے تقویٰ کے پودے نے نشو نما پانی ہے. اگر یہ جڑ رہی سب کچھ رہا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ تقویٰ پر جو یہ شعر ہے, ہر ایک نیکی کی جڑ یہ اتقاء ہے, اگر یہ جڑ رہی سب کچھ رہا ہے, یہی مضمون ہے جو میں آپ پر خوب کھول کر بیان کر آپ پر واضح کر دینا چاہتا ہوں. جہاں تک مجھے یاد ہے پہلا مصرعہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا مصرعہ تھا. جس طرح بعض دفعہ ہوتا ہے کہ ایک شاعر ایک مصرعہ کہہ کر کچھ اٹک سا جاتا ہے, اس کی شان کا بین ہی اس کا ہم پلہ مصرعہ بعد میں اس کے ذہن میں نہیں آ رہا ہوتا, اور اس وقت پھر بعض دفعہ دوسرے شعرا اس مصرعے ایک اور مصرعہ مہیا کر کے تو اس کا شعر میں نصف کے حصے دار بن جاتے ہیں, اور بعض دفعہ تو اتنا اچھا مصرعہ دے دیتے ہیں گویا سارا شعر ہی ان کا ہو گیا. اللہ تعالیٰ بھی بعض دفعہ ایسے ہی پیار کا مظاہرہ کرتا ہے. حضرت عبدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ مصرعہ کہا, ہر ایک نیکی کی جڑ یہ اتقاء ہے, تو سوچ ہی رہے تھے کہ اب اس کے بعد کیا کہوں. سب سے بڑی بات تو کہہ دی, ہر ایک نیکی کی جڑ یہ اتقاء ہے, پھر کیا باقی رہا. تب الہام ہوا, اگر یہ جڑ رہی سب کچھ رہا ہے, اور کس شان کے ساتھ مضمون مکمل ہو گیا. جڑ تو ہے مگر اس جڑ کو باقی رکھنا تمہارا کام ہے. اگر اس جڑ کو باقی رکھو گے تو سب کچھ باقی رہے گا. بس اگر نظام شورا کو باقی رکھنا ہے, اگر نظام خلافت کو باقی رکھنا ہے, تقویٰ کی جڑ کو باقی رکھیں. اور یہ پیغام اپنے سب بھائیوں کو دیں. پہلے تو میں کہا کرتا تھا جب واپس جائیں تو میری طرف سے یہ پیغام پہنچائیں, اب تو میں سب کو مخاطب ہو کر خود کہہ رہا ہوں کہ جو میں شورا کو کہہ رہا ہوں تمہیں بھی کہہ رہا ہوں, تمہیں سے ہر ایک سے مخاطب ہوں. اس مضمون کو اچھی طرح سمجھ لو, اپنے ہر انتخاب سے غیر اللہ کو خارج کر دو, اپنی چودراہٹوں کو خارج کر دو, اپنی دوستیوں کو خارج کر دو, اپنی دشمنیوں کو خارج کر دو, اپنے تعلقات کو خارج کر دو. ایک ہی تعلق قائم رکھو, وہ اللہ سے تمہارا تعلق ہے. تقویٰ کو پیش نظر رکھتے ہوئے انتخاب کرو, تو میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کہ قیامت تک یہ جماعت مر نہیں سکے گی, بڑھتی چلی جائے گی اور بڑھتی چلی جائے گی اور بڑھتی چلی جائے گی. بس مجلس شورا کی جان تقویٰ میں ہے, اور میں امید رکھتا ہوں کہ مجلس شورا کے انتخاب کرنے والوں نے تقویٰ ہی سے کام لیا ہوگا, اور اگر کوئی کمی رہ گئی ہوگی تو دعاؤں نے وہ کمی پوری کر دی ہوگی. بس آئندہ بھی دنیا بھر میں جہاں بھی جماعت اس پیغام کو سن رہی ہے وہ یاد رکھیں, اپنے ہر انتخاب کا آغاز دعا سے کیا کریں, اور دعا میں یہ بات خصوصیت سے پیش نظر رکھیں کہ ہم خدا کی پسند کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں. اس واضح پیغام کے ساتھ جو انسان اپنے نفس کو دیتا ہے, انسان کی سوچ میں نمایاں تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے. جانے سے پہلے انسان سوچ رہا ہوتا ہے کہ فلاں بھی میرا دوست ہے, فلاں بھی ہے, فلاں نے غالباً فلاں کو صدر بنانے کی کوشش کرنی ہے, اور وہ اچھا آدمی نہیں ہے, ہم سمجھتے ہیں فلاں اچھا ہوگا. تقویٰ کے لباس پہنائے ہوتے ہیں اپنی نیتوں کو, مگر بعض دفعہ بودھے اور گندے لباس ہوتے ہیں, نام تقویٰ کا لباس ہوتا ہے. اس قسم کی سوچیں لوگ سوچ کر لوگ انتخابات میں پہنچا کرتے ہیں. وہاں جب دعا شروع ہو تو ایک دم انسان اپنے آپ کو یاد کرائے کہ میری پسند کی کیا حیثیت ہے, کچھ بھی نہیں, نہ میری پسند کی نہ اس کی پسند کی. جس کی رضا کی خاطر ہم اکٹھے ہوئے ہیں, اے خدا مجھے تو اپنی پسند عطا فرما دے.
मेरी आंखों का टेढ़ापन दूर कर दे, मेरी आंखों पर अगर कोई पर्दे हायल हैं तासुब के या किसी ताल्लुक के, उन पर्दों को काट के अलग फेंक दे, मुझे अपनी रजा दिखा, अपनी रजा की राहें दिखा, उसी को वोट देने की तौफीक अता फरमा जो तेरे नज़दीक मुत्तकी और तेरे नज़दीक सबसे मौजूद है। ये दुआ करते हुए जो जमात अपने इंतखाब करती है, मुझे यकीन है एक ज़र्रा भी शक नहीं कि अल्लाह ताला उस इंतखाब की हिफाजत फरमाएगा, और हर ऐसा इंतखाब जो इन दुआओं के साथ और तकवा की कोशिश के साथ किया जाएगा बफजल ही ताला वो अल्लाह ही का इंतखाब होगा। इस ज़िमन में एक और अहम बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, यानी मेरी से शुरू ही कि नहीं बल्कि तमाम दुनिया के अहमदियों के सामने, कि तकवा की अपनी भी जान किसी कालम में तो है ना, वो है क्या? तकवा की जान इबादतों में है। वो कौम जो इबादत से खाली हो जाए वो तकवा से खाली हो जाया करती है। कुरान करीम ने नमाज के मुतल्लिक फरमाया इन सलात तनहा अनिल फाशाए वल मुनकर वल बग, वो तमाम चीज़ें जिनमें मुलव्वस होने के नतीजे में अल्लाह की रजा हाथ से जाती है वो बयान फरमा दी, और फरमाया नमाज इनकी हिफाजत करती है। बस तकवा की अपनी जान इबादत में है, इसीलिए इबादत के ऊपर मैं गैर मामूली जोर देने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन लफ्ज़ गैर मामूली महज मुहावरा है, इबादत पर गैर मामूली जोर दिया ही नहीं जा सकता। हर जोर जो है वो दे लें तब भी वो मामूली दिखाई देगा, क्योंकि इबादत में तो सब कुछ है, इसके सिवा कुछ भी बाकी नहीं। हाँ, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और उसने अपनी बहुत सी मजबूरियाँ पेश की, और उन मजबूरियों के नतीजे में उसने कहा मैं गडरिया हूँ, मेरे कपड़े कई दफ़ा जानवरों के पेशाब में लथपथ हो जाते हैं, कई दफ़ा और कई पहलुओं से गंदे हो जाते हैं, मसरूफियतें हैं वगैरह वगैरह। इतनी लंबी तकरीर के बाद पूछा यह कि क्या मैं, मुझे इन हालतों में नमाज से रुख्सत मिल सकती है? तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज नहीं तो फिर रहा क्या, कुछ भी नहीं। जब इबादत ही नहीं तो फिर दीन कैसा? बस इबादत तो किसी सूरत में टल नहीं सकती। इबादत को अच्छा करने के लिए आपको अच्छा बनना पड़ता है, लेकिन अगर अच्छा ना भी बन सके तब भी इबादत लाजिम है, वो तो किसी हालत में नहीं टलेगी। बस इबादतों को कायम करें। इस पहलू से मुझे मैं एक बात आपके सामने रखना चाहता हूँ, खुशी की खबर जिससे मुझे बहुत खुशी पहुँची, सारी जमात को भी उसमें शामिल होना चाहिए। मैंने अपने खुतबा अलविदाई खुतबा में जुमातुलविदा में यानी ये कहा था कि मुझे अभी से फिक्र लग रही है कि ईद के दिन मस्जिदों का क्या हाल होगा। वो मस्जिदें जो जुमातुलविदा में भर गई हैं वो कहीं ईद वाले दिन नमाजियों को तलाश ना करें और उन पर बेरौनकी ना आ जाए कि लोग सारे अपनी इबादतें जुमे वाले दिन जुमातुलविदा के साथ ही विदा कर बैठे हों। अल्लाह के फजल से मुझे जो पहली रिपोर्ट सिलसिले में मिली वो रब्बा की तरफ से थी। वहाँ तकरीबन सारी रात खुदाम और दूसरे अंसार और बच्चे मंसूबे बनाते रहे, फिर सुबह अल सुबह नमाज से काफ़ी वक्त पहले उन्होंने घरों घर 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 की कुंडी खटखटाई, और उसके नतीजे में ईद वाले दिन इतने नमाजी इकट्ठे हुए कि बाद लिखने वालों ने, जो इंतज़ाम से अलग लिखने वाले हैं यानी इंतज़ाम में शामिल नहीं थे बल्कि ज़ाहिर थे, उन्होंने लिखा कि हमने आज तक कभी रब्बा की मसाजिद में और तमाम मसाजिद में सुबह के नमाजी इतनी तादाद में नहीं देखे जितने ईद वाले दिन थे। तो आपने तो मेरी ईद बना दी ये कहकर, और बाकी जमातों की तरफ से भी इसी किस्म की खुशियों की खबरें मिली हैं। लेकिन इस ईद को दायमी करें तो मज़ा है, आर्जी ईदों का क्या फ़ायदा जो अपने पीछे गम छोड़ जाए। इसलिए नमाज को चिमट जाएं और इसको एक दायमी हकीकत बना लें, आपकी ज़िंदगी का एक ऐसा जुज़ हो जैसे सांस हुआ करते हैं। सांसों के बगैर इंसान रह नहीं सकता, इसी तरह इबादत के बगैर भी हकीकत में किसी
इंसान की या कौम की रूहानी जिंदगी कायम नहीं रह सकती। बस वो इबादत, एक तो बाहर से कुंडी खटखटाने वाले हैं जो उस दिन आपने मुहैया किए, ये कुंडी खटखटाने वाले मुस्तकिल मिजाजी से कुंडियां नहीं खटखटा सकते। मुझे लंबा तजर्बा है इंतजामों का, खुदामुल अहमदिया की मुख्तलिफ सतह पर मैंने काम किए हुए हैं और मुख्तलिफ तंजीमों में काम किए हुए हैं। कुछ अर्सा तक लोग जोश दिखाते हैं, कुंडियाँ खटका देते हैं और कुछ देर के बाद फिर वो आहिस्ता आहिस्ता थक कर रह जाते हैं, और वो लोग जिनको बार बार सहारा देकर आगे ले जाने की आदत पड़ गई हो, जब सहारा नहीं रहता तो वो पीछे रह जाते हैं। इसलिए ये कोई दायमी इलाज नहीं है। एक दिन की खुशी तो है लेकिन कोई ऐसी खुशी नहीं जो हमेशगी की खुशी बन चुकी हो। उसका एक ही इलाज है कि हर नफ्स के अंदर से एक कुंडी खटखटाने वाला पैदा हो जाए। उससे बेहतर कोई कुंडी खटखटाने वाला नहीं जो जमीर में से जाग उठे और बेचैन कर दे इंसान को। जब तक वो जिंदा रहे, जब तक वो सांस लेता रहे, वो जमीर का कुंडी खटखटाने वाला जरूर कुंडी खटखटाता रहेगा, वो कभी नहीं थका करता, बल्कि वक्त के गुजरने के साथ वो ज्यादा ताकतवर होकर उभरता है। और ये है वो नफ्सियाती हकीकत जिसे कौमें अगर पेश नजर रखें तो जीने का राज भी मिल जाएगा और मरने का राज भी मिल जाएगा। क्योंकि ये कुंडी खटखटाने वाला बदी के लिए भी खटखटाता है और नेकी के लिए भी खटखटाता है। जितना आप इसको बदी का चस्का डालें उतना ही कुव्वत और जोर के साथ वो बदी की कुंडियां खटखटाता है। जिनको रातों को उठकर गुनाह करने की आदत है उनका ये कुंडी बरदार, कुंडी खटखटाने वाला रातों को उनको जगाता है, चैन नहीं लेने देता जब तक वो अपने गुनाहों की तमन्नाओं को पूरा ना कर ले। और बाज नेकियों का कुंडी खटखटाने वाला हुआ कर एक नेकियों का कुंडी खटखटाने वाला भी हुआ करता है जो अल्लाह ताला की तरफ से हर दफा कुंडी खटखटाकर नई ताकत पाता है, नया अज़्म और नया वलवला उसमें पैदा हो जाता है, उसके खटखटाने में ज्यादा शौकत पैदा हो जाती है और वो थकता कभी नहीं। बस अपने जमीर के कुंडी खटखटाने वालों को जगाएं, और हर वो शख्स जो मेरी बात को सुन रहा है वो अपने जमीर में उस जगाने वाले को तलाश करे। वो सोया हुआ है, वो जाग जाए तो हो नहीं सकता कि नमाजी सो जाए, उसको जगाने की जरूरत है। और जब वो जाग जाए तो शैतान के असर से बाहर चला जाता है, शैतान दखल भी दे तो पछताता है। एक बुजुर्ग के मुतल्लिक ये रवायत आती है कि बहुत नमाजी थे, नमाजों से बहुत शगल था। एक दफा नमाज के लिए उठे तो शैतान ने बहलाकर दोबारा सुला दिया कि अभी तो बहुत वक्त पड़ा है, आराम को थोड़ा सा थक गए हो, फिर उठ जाना। और इस तरह उनकी नमाज ज़ाया हो गई, पहली नमाज ज़ाया हो गई। इतना सदमा उनको पहुंचा कि सारा दिन रोते और चीखते गुजर गया, अल्लाह ताला से माफिया मांगते। दूसरे दिन जब सोए हैं तो नमाज से पहले किसी जगाने वाले ने उनको जगाया, उठो नमाज पढ़ो। उसने कहा हाँ मैं उठता हूँ लेकिन तुम हो कौन? उसने कहा मैं शैतान हूँ। शैतान नमाज के लिए जगाने के लिए आया है? उसने कहा हाँ, कल मुझसे बड़ी गलती हुई थी, कल जो मैं तुम्हें सुला दिया और तुम इतना पछताए हो, इतना रोए हो कि खुदा तुमसे इतना राजी हुआ कि कई किसी नमाज पढ़ने वाले से ऐसा राजी नहीं हुआ होगा। तो मैं तो खुदा की नाराजगी देने के लिए आता हूँ, मैं क्या गलती कर बैठा? अब मैं तुम्हें जगाने के लिए आया हूं, कहीं दोबारा खुदा तुमसे उतना राजी ना हो जाए। अब ये कहाकायत सहे कह लें या किसी शख्स की सोची हुई एक ऐसी तदबीर है जिससे नमाजों की तरफ तवज्जो दिलाने का तरीका अख्तियार किया गया है, लेकिन अमरे वाकया ये है कि इसके अंदर हकीकत है। वो शख्स जिसका ज़मीर नमाज में अटक चुका हो, नमाजी बन चुका हो, उससे जब भी नमाज में गफलत होती है उसको शदीद कचोके मिलते हैं और इतनी तकलीफ होती है कि उस तकलीफ के नतीजे में गुनाह की बजाय उसको सवाब मिलते हैं और अगली नमाजों के लिए मजीद ताकत नसीब होती है। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
कितनी ही बार जहाद में गजवात में हिस्सा लिया और बड़े बड़े दुख उठाए, बड़ी तकलीफें उठाई, किसी तकलीफ का किसी दुख का कोई शिकवा आपके यहां नहीं मिलता सिवाय एक दफा के, जंग आजाद के मौके पर, जबकि दुश्मन ने एक दिन इतना मसरूफ रखा कि अपने वक्त पर नमाजें ना पढ़ी जा सकी, और हजरत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा के वक्त पांचों नमाजें इकट्ठी पढ़ाई। उस वक्त बड़े हसरत से कहा, लानत हो इन लोगों पर जिन्होंने हमें नमाजों से महरूम कर दिया, या ना लानत के लफ्ज़ बोले या वैसे तुफ के कहे या इजहार अफसोस किया, मुझे कोई कतई तौर पर याद नहीं, लेकिन ये पता है कि मौरख बताते हैं, रवायत करने वाले बताते हैं कि बेहद दुख के साथ आपने इन कलिमात को अदा फरमाया, आज हम इकट्ठी नमाजें कज़ा पढ़नी पड़ी हैं, कज़ा करनी पड़ी हैं, यानी वक्त से अलग पढ़नी पड़ी हैं। तो ऐसी नमाजें जो हैं जो इस दुख के साथ कज़ा की जाती हैं, इसमें कतन कोई शक नहीं कि उनका सवाब उन नमाजों से बहुत ज़्यादा है जिनको इंसान रस्मी तौर पर अदा करता है, जिनके होने ना होने से उसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई नमाज खोई गई तभी भी कोई तकलीफ नहीं, पढ़ी गई तो ख़ास लज़्ज़त के साथ नहीं पढ़ी गई, बस हर नमाजी को जब तक खुद नमाज के साथ ताल्लुक़ कायम ना हो जाए उस वक्त तक हकीकत में हम नमाजों को कायम नहीं कर सकते। और जो शख्स अपने ज़मीर के ताल्लुक़ से के नतीजे में, यानी जिसके ज़मीर को नमाज से एक हमेशा की वाबस्तगी हो जाए, जो इसके नतीजे में नमाजें पढ़ता है, उसके तकवा की अल्लाह हिफाजत फरमाता है। वो है जो हकीकत में खुदा की नज़र में मुत्तकी बनता चला जाता है, क्योंकि हर इबादत के बाद उसे खुदा की तरफ से तकवियत नसीब होती है और उसका तकवा आसमान से उतरता है। बस मैं तमाम दुनिया की जमातों को नसीहत करता हूँ कि अपने तकवा की हिफाजत करें, और तकवा की हिफाजत करनी है तो इबादतों की हिफाजत करें, और फिर जब आप दुनिया में कोई भी इंतखाब करेंगे, ख्वाब मजलिस शूरा कहो या ओहदेदारान कहो, वो इंतखाब अल्लाह ताला की रज़ा याफ्ता होगा। इस ज़िमन में अब मुख्तसर मैं आपको यहाँ की ईद का भी एक किस्सा सुनाता हूँ। यहाँ भी जो ईद मनाई गई वो एक गैर मामूली ईद थी, इस लिहाज से कि दुनिया में कहीं ईद की नमाज पर इतने बॉस्नियन इकट्ठे नहीं हुए थे जितने इस्लामाबाद में इकट्ठे हुए, और गैर मामूली एक रूहानी लज्जत का नज़ारा था जब मुख्तलिफ इलाकों से बॉस्नियन बसों से आए हुए बसों से उतरते थे, एक दूसरे की तरफ बढ़ते थे, एक दूसरे से मिलते थे, जमात अहमदिया के प्यार से मुतासर होकर उनके चेहरों की कैफियत देखने से ताल्लुक़ रखती थी, और बाद ऐसे ऐसे नज़ारे वहाँ देखे गए हैं कि जैसे जिन्होंने देखा है उनकी रूहें हमेशा के लिए उनसे मुतासर हो गई। एक बस से एक माँ उतरी जिसका बच्चा बॉस्निया में खोया गया था और वो समझ रही थी कि वो मर चुका है, और एक दूसरी बस से वही बच्चा जो उसके नज़दीक खोया गया था वो उतर रहा था। वो दोनों एक दूसरे की तरफ इस तरह लपके हैं कि बयान करने वाले बताते हैं हम उसका बयान नहीं कर सकते वो क्या नज़ारा था। बेख्तियार माँ गले से लिपट गई, बच्चे के गले से लिपटी, बच्चा माँ के गले से लिपटा और रोते हुए खुशी के आंसू इस तरह बहाए हैं कि देखने वाले भी रोने लग गए। लेकिन एक और नज़ारा एक ऐसा था कि एक दो बहनें आपस में मिली और बयान करने वाले बताते हैं कि उनका जो मिलने का नज़ारा था वो तो माँ बेटे के नज़ारे से भी बढ़ गया। बड़ी उम्र की बहन थी एक छोटी उम्र की बहन, और बड़ी उम्र की बहन समझती थी कि मेरी छोटी बहन की उम्र की बहन वहाँ ज़ाया हो गई और किन सफाकों के हाथ चढ़ गई, इसके नतीजे में उसकी जान को एक रोग लगा हुआ था। उसने जब एक बस से अपनी छोटी बहन को उतरते देखा तो अचानक उसकी जो कैफियत है वो नाकाबिले बयान है। कहते हैं वो दौड़ी एक दूसरे की तरफ और लिपट के इस तरह चीखें मार मार के रोई है कि जहां जहां वो आवाज पहुंचती थी सारे देख सुनने वाले उसको रो पड़े, और दूर दूर तक उनकी खुशी के आंसू में सब अहमदी देखने वालों की खुशियों के आंसू शामिल हो गए।
अजीब तरह की ईद वो मनाई गई है, और इसी किस्म की ईदें हैं यूरोप में हर जगह, दूसरी जगह भी मनाई गई हैं। पाकिस्तान में भी जो ईदें मनाई गई उनमें गरीबों को अपने साथ शामिल किया गया, और जैसा कि मैंने नसीहत की थी सुबह ईदों की सुबह तो नमाजों से मुअत्तर हो गई और नमाजों से मुनव्वर हो गई, और ईदों के दिन गरीबों की हमदर्दी से रोशन हुए, और गरीबों की हमदर्दी से जो इंसान को रज़ाए बाली तारा का नूर मिलता है उस नूर से रूहें नहा गईं। बहुत ही पुरलुत्फ कैफियात पर मुश्तमिल खतूत मिलते हैं, और लोग बताते हैं कि इस तरह हमारी ईदें संवर गईं, बहुत ही मज़ा आया जो आम हालात में ईदें मनाने का मज़ा नहीं आया करता। तो दुनिया में हर जगह खुदा के फजल से जमात अहमदिया ने एक ऐसी ईद मनाई है जिस ईद में बाकी लोग शरीक नहीं हो सकते, उन बेचारों की पहुँच नहीं, उनकी दस्तरस नहीं। जमात अहमदिया का ये पहलू जो है ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सदाकत का एक अजीम निशान है, क्योंकि समेना व आताना की रूह हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक के बगैर पैदा नहीं हो सकती, नामुमकिन है। दुनिया की बड़ी से बड़ी कौमों को आप जायजा लेके देखें, ये रूह जो खुद ब खुद तौरी तौर पर नेकी की बात सुनते ही इंसान को तावन पर मजबूर कर देती है, इस रूह का ताल्लुक मोहम्मदियत से है, और खातमियत का ये माना है कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह के सिवा अब ये रूह आपको कहीं और से मयसर नहीं आ सकती। बस अगर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम मोहम्मद रसूलुल्लाह के सच्चे और कामिल गुलाम ना होते तो नामुमकिन था कि आपकी जमात को ये रूह ऐसी मिलती कि दुनिया के पर्दे पर कोई और दुनिया की जमात ये दावा भी नहीं कर सकती कि हम जमात अहमदिया के साथ अतात में और खुदा की रजा की खातर अतात में कोई ममासलत भी रखते हैं। करोड़ों अरबों मुसलमान दुनिया में मौजूद हैं, ईसाई मौजूद हैं, हिंदू सिख हर किस्म के लोग मौजूद हैं, मगर आप निगाह डाल कर देख लें आपको ये रूह अतात जैसी जमात अहमदिया में है, और ये नेकी की खातिर झुक जाने का की सलाहियत जो जमात अहमदिया में है और कहीं दिखाई नहीं देगी। एक आवाज़ पर सारी दुनिया में दिलों में हिजान पैदा हो जाता है और इंसान पूरे रूह और जज्बे के साथ दौड़ता हुआ उस आवाज़ पर लबैक कहता हुआ चला आता है। बस एक हज तो वो होती है जो साल में एक दफ़ा हज सिखाने के लिए आती है, और एक हज वो है जब कुल आलम में मुसलमान अल्लाहुम्मा समेना व आताना कहते हुए लबैक कहते हुए नेकियों की तरफ दौड़ते हैं। ये वो हज है जो एक दायमी हज है जिसकी हालत में मोमिन जिंदगी बसर करता है। आज अल्लाह के फजल से जमात अहमदिया को ये हज नसीब है, और ऐसा नेकियों पर लबैक कहता हुआ आपने दुनिया में किसी और को नहीं देखा होगा। चंदों की तहरीक करो तो औरतें जेवर उतार उतार के फेंकने लगती हैं, लोग कर्जे ले लेकर चंदे देते हैं अब इस उम्मीद पर कि खुदा रिज्क बढ़ाएगा, तवक्को से बढ़कर चंदे हैसियत से बढ़कर चंदे देते और फिर अल्लाह की हैरत अंगेज तईद के निशान देखते हैं। उधर एक वादा किया और जानते हैं कि नहीं, लेकिन सबका तजर्बा ये बताता है कि वादा इतने खलूस से किया जाता था कि खुदा खुद सामान कर देता था, और उधर वाक़ियतन फिर दोबारा वादा पूरा करने के सामान गायब से हो जाते हैं। बस ये जमात मुत्तकियों की जमात है। मैं पहले मज़मून के साथ इसको बांध कर ये बताना चाहता हूँ कि जब मैं ताकीद करता हूँ कि देखो तकवा करो तो मुराद ये नहीं है कि मैं आपको तकवा से खाली देखता हूँ। अगर तकवा से खाली देखता तो ये बातें मुझे दिखाई ना देती जो मैं आप बयान कर रहा हूँ, लेकिन मैं बाज़ खतरात के मुकाम ज़रूर देखता हूँ। पहले का कमाया हुआ तकवा है जो सहारा दे रहा होता है। आला रवायात हैं मुत्तकियों की जो आपके जमाती वजूद का हिस्सा बनी बैठी हैं। अगर खुद तकवा ना कमाया तो इस कमाई पर लंबी ज़्यादा अरसा गुजारा नहीं होगा। अब हैं तो मुत्तकियों की जमात, लेकिन अपने बापों का तकवा ना खाएं, अपने लिए तकवा पैदा करें और अपने औलाद के लिए तकवा छोड़ कर जाएं।
سب آپ اس دعا کو اپنے حق میں قبول ہوتے دیکھیں گے کہ وجعلنا للمتقین اماما, اے ہمارے رب ہمیں متقیوں کا امام بنانا. اب آخر پر ایک بظاہر ایک بے تعلق سی بات ہے, لیکن اس میں بھی ایک نیکی کا پیغام دینا مقصود ہے. وہ یہ بات ہے کہ آج سے ایک سال پہلے میری اہلیہ کا انتقال ہوا. اس ضمن میں کچھ نصیحتیں میں نے اس دن بھی جماعت کو کی تھیں, اور ایک نصیحت آج بھی کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے مجھ سے یہ ذکر کیا بیماری کے آخری ایام میں کہ یہ میری خواہش ہے کہ میں اگر خدا مجھے توفیق دے کہ میں اپنی بچیوں کی شادی دیکھ سکوں تو میں خدا کی خاطر بعض غریب بچوں کی شادی کراؤں گی. میں نے ان کی زندگی میں بھی زندگی ہی میں ان کی اس نیت کو پورا کر دیا اور ان کو بتا دیا کہ تم ایک بچی کی کہہ رہی ہو, میں چار کی کروا بیٹھا ہوں, اور آئندہ بھی تمہاری خاطر تمہاری تمنا کو پورا کرتے ہوئے شادیاں کرواتا رہوں گا. اس میں دو نصیحتیں ہیں جو میں جماعت کو کرنی چاہتا ہوں. اول یہ کہ جب اللہ تعالیٰ سے کوئی منت مانگنے کسی شرط کے ساتھ دعا کریں, یا خدا تو یوں کر دے گا تو ہم یوں کریں گے, تو کبھی یہ نہ کریں کہ خدا بظاہر ان کی دعا کو قبول نہ کرے تو وہ اپنی منت سے پیچھے ہٹ جائیں. یہ ایک بے ادبی ہے, ایک قسم کی اللہ تعالیٰ کے احسانات کی ناشکری ہے. اللہ تعالیٰ نے بچپن سے مجھے یہ گر سمجھائے رکھا ہے کہ جب بھی منت مانگو, اگر تمہیں بظاہر خدا اس دعا کو قبول کرتا ہوا نہ بھی دکھائی دے تب بھی اس منت کو ضرور پورا کر دو. یہ خدا سے حسن خلق میں آگے بڑھنے والی بات نہیں, حقیقت میں خدا کے پیچھے چلنے والی بات ہے. کیونکہ جو لوگ دعا کی حقیقت سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ بظاہر دعائیں جو نامقبول ہوتی ہیں خدا بھولتا نہیں ہے. کسی حکمت کے پیش نظر بندے کی دعا قبول نہیں بھی فرماتا تو بعد میں سو طرح سے اس دعا کے بدلے اور چیزیں قبول فرماتا چلا جاتا ہے, اور احسانات کا سلسلہ ترک نہیں فرماتا. اور بعض دفعہ کچھ عرصے کے بعد انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس دعا کا اس طرح مقبول نہ ہونا بھی ایک رحمت تھی. اور اگر انسان باریک نظر سے اللہ تعالیٰ کے نشانات کا تتبع کرے اور ان کے تجسس میں رہے تو اسے بارہا خدا کا غیب کا ہاتھ اس دعا کے ساتھ تعلق میں احسانات کرتا ہوا دکھائی دے گا. بس اس مضمون کو سمجھنے کے نتیجے میں مجھے کبھی بھی اس بات میں تردد نہیں ہوا کہ بظاہر وہ منت کی شرط پوری نہیں ہوئی, اس لیے منت پوری نہ کی جائے. بلکہ میں جانتا ہوں اچھی طرح کہ خدا نے تو وہ پورا کرنا ہی کرنا ہے, ہم نہ پیچھے رہ جائیں. اس لیے جو نیکی کا وعدہ اللہ سے کر لیا جائے وہ مشروط نہیں رہنا چاہیے, وہ ضرور پورا ہونا چاہیے, اور اس کے نتیجے میں اللہ پھر مزید احسان فرماتا ہے. بس یہ ایک تو نقطہ سمجھانا مقصود تھا کہ آپ بھی اپنی مصیبتوں میں, مشکلات میں, یا ویسے اپنی تمناؤں کی طلب میں اللہ تعالیٰ سے بعض دفعہ یہ عرض کر بیٹھتے ہیں کہ خدا یوں کر دے تو میں یوں کر دوں گا, اللہ وہ اس طرح نہ بھی وہ کرتا ہوا دکھائی دے تب بھی آپ اس طرح ضرور کریں جو خدا کے حضور آپ نے عاجزانہ منت مانگی تھی اور کہیں گے نیت کی تھی یا مشروط ایک نیکی کا وعدہ کیا تھا. دوسری بات یہ کہ جماعت احمدیہ کو بھی یعنی بالعموم میں یہ نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے ہاں غریب بچیوں کی شادی کروانے کا کو رواج دیں. یہ کوئی ایسا نظام نہیں ہے جس کے لیے چندے کی کوئی تحریک کر رہا ہوں, میں صرف متوجہ کر رہا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں بہت سے غریب ایسے ہیں جن کی بچیاں شادی کی عمر کو پہنچ جاتی ہیں اور ان کے لیے کوئی شادی کے سامان نہیں ہوتے, اور ماں باپ اس غم میں گھلتے ہیں اور کٹتے چلے جاتے ہیں,
और दीनी गैरत का तकाजा है या अपने इज्जत नफ्स का तकाजा है, वो लोगों के सामने हाथ भी नहीं फैला सकते। खलीफा वक्त से चूँकि बेतकल्फी होती है, बाद उनमें से लिख देते हैं, बहुत से नहीं भी लिखते होंगे, मगर बहुत से ऐसे हैं जो बेचारे बगैर सामान के बैठे हैं, उनको दो सादा जोड़े देकर भी बच्ची रुख्सत करने की इस्तेआत नहीं है। इसलिए मेरे जहन में ये बात आई है कि जमात के सिर्फ मुतमवल दोस्त ही नहीं बल्कि दरमियानी हैसियत के दोस्त भी अगर ये नीयत बांध दें कि या हम अपनी बच्चियों पर की शादी पर जो खर्च करते हैं उसका दसवां हिस्सा या पाँचवा हिस्सा किसी गरीब की बच्ची पर खर्च करेंगे, तो वो रुपया जमात को न दें बल्कि जमात के निज़ाम को अगर वो तलाश करना चाहें तो जमात के निज़ाम को मुत्तले कर दें कि हमारी नीयत है एक शादी करवाएंगे इस साल, दो करवाएंगे, तीन करवाएंगे, और हमारी तौफीक के मुताबिक अंदाजन इतना खर्च होगा। तो आपके इल्म में अगर ऐसे वरबा हों तो बसीगा राज हमें मुत्तले कर दें। इसमें राज रखना ज़रूरी है, इसलिए बेहतर हो कि इस निज़ाम को उमरा और सदरान अपने हाथ में रखें और फैलाएं नहीं, फिर उनके इल्म में जो भी गरीब ख़ानदान हों उनका जिक्र कर दिया जाए मख्फी तौर पर उन ख्वाहिशमंद दोस्तों के सामने या लिख कर भिजवा दिया जाए, और बाकी फिर उनको आपस में एक दूसरे से ताल्लुक उस्तवार करने का मौका दिया जाए। जो लोग बिल्कुल मख्फी हाथ से ये काम करना चाहें वो उनको रकम भिजवा सकते हैं, और उनके सामने ना आना चाहें तो ना आएं, और वो लोग जो दिखावे की खातिर नहीं बल्कि इस नेकी का लुत्फ़ उठाने के लिए और उससे मज़ीद नेकियों की रूह हासिल करने की खातिर उनसे ज़ाती ताल्लुक कायम करके मख्फी हाथ से फिर उनकी मदद करते हैं तो ये भी जायज़ है। तो सारी दुनिया में हमें गरीबों की शादियों की मदद का ये निज़ाम जारी कर देना चाहिए और कसरत से इसको इसकी तशहीर करनी चाहिए आपस में एक दूसरे को नसीहत के ज़रिए, और ऐसा हो कि कोई भी अहमदी घराना ऐसा गरीब ना रहे जिसकी शादी की के ज़रूरतों में उसके भाई शरीक ना हुए हों। एक तो तोहफ़ा देने का तरीक़ है वो तो होता ही है, लेकिन गरीबों तक बहुत थोड़े तोहफे पहुँचते हैं, अक्सर तोहफे तो ऊपर की सतह पर ही आपस में घूमते रहते हैं। इसलिए जो मैं निज़ाम बयान कर रहा हूँ ये बहुत ज़रूरी है। जहाँ तक यूरोप और अमेरिका के अहमदियों का ताल्लुक़ है, उनके लिए मेरा मशवरा ये है कि बॉस्नियन शादी के काबिल बच्चियों की तलाश करें, और ये बड़ी आसानी के साथ उन कैंपों से पता चल सकता है जहाँ वो रहते हैं, और हर शख्स जो किसी बॉस्नियन बच्ची की शादी की तौफीक रखता हो वो अब उनसे ताल्लुक़ कायम करके तो अपनी पेशकश कर दे। तो इस तरह सारी दुनिया में तमाम दुनिया में वरबा की शादी में अहमदी शरीक होने, सब अहमदी शरीक हो जाया करेंगे, और जो अल्लाह की रजा की खातिर वरबा की शादियों में शरीक होते हैं, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि उनकी शादियों में अल्लाह और उसके फरिश्ते शामिल हुआ करेंगे, उनकी शादियों को अपनी शादियों को बरकत मिलेगी, वो शादियाँ खुदा के हुजूर मौजज़ लिखी जाएंगी। बस अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए और नेकी की जो नई नई राहें अल्लाह हमें दिखाता है उन पर तेज़ी से और मजबूती के साथ और मुस्तकिल मिजाजी के साथ हमेशा आगे बढ़ते रहने की तौफीक अता होती रहे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu
فالله هادي الله ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر